तो ट्रैवल गज्जूस आ रहे हैं, एक नया दिन नया सफर और नई उड़ान के साथ। और अब सफर चालू हुआ है। अब सीधे बागा बॉर्डर। बागा बॉर्डर, हाँ बागा बॉर्डर। कितने बजे स्टार्ट होगा? 4 बजे। 4 बजे ना 3 बजे। 3 बजे। अब हम खेलेंगे इंडिया पाकिस्तान। हम खेलेंगे ना खेलेंगे, वो जरूर खेलेंगे हमारे साथ। दिखा क्या मैं पूछेगा? पूछ ले, मत पूछ, छोड़। तो कैसे हो आप लोग? यार ये तो बीच में ठंड हो रहे। भाई वरना के ओरिजिनल अलॉय हैं जो नए वाले आ रहे हैं। कंपनी वाले जाइए कि दूसरे? कंपनी वाले। क्या रेट है वो? ये भी 26 का ही पड़ेगा। देखिए नहीं तो ये स्टार वाला जो ठीक है सर। ये इसका क्या पड़ जाएगा विद टायर और टोटल? वो आपको सब बजट कितना इसका कितना प्राइस है अलॉय का? यार आप रूम कैसे हो गए भाई? ये वाले टायर मेरे अलॉय कितने का लग जाएंगे अलॉय टायर? ट्रैवल का जूस आ रही है यार। मामा के दो रिकॉर्डिंग चला रहा है। दो रिकॉर्डिंग लगा रहा को कैमरा।